यूट्यूब चैनल हिकमत यूनानी। जिन भाइयों ने, जिन दोस्तों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि हमारे इस चैनल पर हकीमों के सीने के राज मुजर्रब नुस्खे पेश किए जा रहे हैं, जो लोग जितना फ़ायदा उठाना चाहे वे उठा सकते हैं। इन नुस्खों को कोई भी हकीम नहीं देता जो हम अपने चैनल पर दे रहे हैं, इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें और घंटी के बटन को भी ज़रूर प्रेस कर ले, जिससे नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन भी आपको मिल जाए। तो दोस्तों, आज जो हम नुस्खा बता रहे हैं हरारत गरीजा को पैदा करने और उसको बहाल करने के लिए ये नुस्खा है। ये बहुत ही बेहतरीन और मुजर्रब नुस्खा है। इस नुस्खे का मिजाज उजलाती आसाबी है। इस नुस्खे में लड्डू बनाए जाते हैं। ये नुस्खा ऋतुबाती अमराज को, नज़ला, जुकाम, खांसी, दमा, शुगर, जरियान मनी, ल्यूकोरिया के लिए बहुत ही बेहतरीन और मुजर्रब है और क़ुव्वत बाह को भी पैदा करता है। तो दोस्तों, इस नुस्खे के जो अज्जा हैं वो इस प्रकार हैं। मगज अखरोट 1 किलो लें, मगज पिस्ता 1 पाव लें और किशमिश 1.25 किलो लें और बेसन 2 किलो लें, देसी घी 2 किलो लें। अब आपको इन बनाना कैसे है? बेसन को देसी घी में भूनकर रख लें। जब वह भुन जाए उसे रख लें, तो जो बाकी दवाएं हैं मगज अखरोट, मगज पिस्ता और किशमिश, सभी को अच्छी तरह से कूटकर बेसन में मिला दे और इसके लड्डू बना लें। 3 लड्डू सुबह नाश्ते में खाएं। इसका मिजाज उजलाती आसाबी है। यह एक गिजाई दवाई है। इसके फ़ायदे बेशुमार हैं। बहुत ही मुजर्रब और बेहतरीन लड्डू बनकर तैयार हो जाते हैं। इसके फ़ायदे ऋतुबाती अमराज में बहुत ही अच्छा रिजल्ट है इसका। नज़ला, जुकाम, खांसी, दमा, शुगर, जरियान मनी, ल्यूकोरिया, इनमें ये बहुत ही बेहतरीन और मुजर्रब चीज़ है। क़ुव्वत बाह में भी इसका बहुत ही ज़बरदस्त रिजल्ट है। तो दोस्तों, आप बनाएं और फ़ायदा उठाएं। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें और घंटी के बटन को भी प्रेस करें, जिससे नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन भी आपको मिल जाए। तो दोस्तों, इसी के साथ हम चलते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।